Dear students, I am Dr. Assoc Kumar Saini, Associate Professor in Mathematics in Banwari Lal Jindal Suiwala College, Tosham, District Bhiwani, Haryana. Today I will deliver lecture on Mathematics Paper 3, Dynamics. For the students of BA, BSC, third year, sixth semester, the topic that I will cover today is projectile motion. What is projectile motion? We will revise some expressions. Motion of a projectile, we will revise it so that there will be no confusion. Particle of mass m is projected in a vertical plane through the point of projection with velocity u in a direction making an angle alpha with the horizontal. To find its motion and path described, motion लिखा दो और path described लिखा दो. तो हमने इसमें ये figure थी इसकी और ये path निकाला था हमने. X equal to u cos alpha t, y equal to u sin alpha t minus half gt square. Trajectory की equation निकाली थी, y equal to x tangent alpha minus half g x square y u square cos square u alpha. This is the equation trajectory and represents a parabola. ये parabola represent करता कि y और x square में है ये relation. As it is a quadratic in x and linear in y. X में quadratic है और y में linear है, तो this represent a parabola. तो projectile motion is a parabolic path. Parabola projectile में इसी कारण था. ठीक. अब now today I will discuss velocity at any point of the trajectory. Velocity at any point of the trajectory. We will find velocity at point P. And this we know trajectory is a parabolic path. Or directrix hogi. Jab parabola hai to focus hoga uska, directrix hogi, latest rectum hoga, vertex hoga. Everything that in coordinate geometry is used here for parabola. So velocity at any point of the trajectory. Let the particle be projected from O. O se project kiya hai with velocity u. U se humne velocity se isko project kiya, making an angle alpha with the horizontal. Let B be the velocity after time t along the tangent. B velocity after time t. Let V be the velocity after time t along the tangent to the path at the point P, making an angle theta with the horizontal. Let the particle be projected from O. U velocity and making an angle alpha, angle of projection alpha hai with the horizontal. Let V be the velocity after time t along the tangent to the path at the point P, P point pe, making an angle theta, theta bana raha hai with the horizontal. Then considering horizontal and vertical motions,
horizontal and vertical motion consider karo. Separately we have b cos theta equal to u cos alpha 1 and v sin theta equal to b cos theta equal to u cos alpha and v sin theta. Ye vertical ki taraf hai motion, horizontal ki taraf u cos alpha. Ye hame nikal rakhe hain humne motion of projectile mein. यू साइन अल्फा माइनस जी टी वन एंड टू ये हमारे पास आ जाए. इसको डिवाइड करो तो साइन थीटा सेकंड को फर्स्ट से डिवाइड किया तो वी से वी कट गया, टेंजेंट थीटा आ गया. तो यू साइन अल्फा माइनस जी टी बटे यू कॉस अल्फा. तो ये डायरेक्शन आएगी इससे, टेंजेंट थीटा, थीटा गिव्स द डायरेक्शन, विच गिव्स द डायरेक्शन ऑफ द वेलोसिटी, गिव्स द डायरेक्शन ऑफ द वेलोसिटी. अगेन स्क्वेयरिंग वन एंड टू, वन और टू को स्क्वेयर करो एंड एडिंग और ऐड करो. वी हैव वी स्क्वेयर इक्वल टू यू स्क्वेयर कॉस स्क्वेयर अल्फा प्लस यू कॉस अल्फा माइनस जी टी का होल स्क्वेयर. वी स्क्वेयर इक्वल टू यू स्क्वेयर कॉस स्क्वेयर अल्फा प्लस यू साइन अल्फा माइनस जी टी का होल स्क्वेयर. और इसको खोलो तो यू स्क्वेयर माइनस टू यू जी टी साइन अल्फा प्लस जी स्क्वेयर टी स्क्वेयर. और इसको यू स्क्वेयर माइनस टू जी यू साइन अल्फा इंटू टी माइनस हाफ जी टी स्क्वेयर. जो स्केयर माइनस टू, इसको ओपन स्केयर ओपन किया, कॉस स्केयर अल्फा साइन स्केयर अल्फा, इस पर टिग्नोमेट्री का यूज़ किया वन होता है. तो यू स्केयर माइनस टू यू जी टी साइन अल्फा प्लस जी स्केयर टी स्केयर तो इज इक्वल टू यू स्केयर माइनस टू जी यू साइन अल्फा इंटू टी माइनस हाफ जी टी स्केयर. इज इट क्लियर? क्लियर है. देख टू जी है यू टी साइन अल्फा, अंदर लिख दिया ना, टू जी कॉमन ले लिया, डेट्स ऑल. तो यू साइन अल्फा टी माइनस हाफ हो गया ये, क्योंकि दो बाहर ले लिया था, जी टी स्केयर, जी भी बाहर चले गए. अब ये वाई है आपका, दिस इज यू स्केयर माइनस टू जी वाई. वेयर वाई इज दी ऑर्डिनेट ऑफ पी, पी पॉइंट का ऑर्डिनेट है वाई, ठीक. बी वेलोसिटी है पी पॉइंट पे, एंगल थीटा बना रहा है ये, टेंजेंट थीटा डायरेक्शन देता है. एम पी एम एलम है, पी एम इक्वल टू वाई है, विच गिव्स वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल एट पॉइंट पी, पी पॉइंट पे वेलोसिटी देता है ये. यू स्केयर माइनस टू जी वाई, वी स्केयर इक्वल टू यू स्केयर माइनस टू जी वाई, विच गिव्स द वेलोसिटी ऑफ द पार्टिकल एट पॉइंट पी. द नेक्स्ट आर्टिकल इज टू शो दैट मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी, ये थी मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी एट एनी पॉइंट ऑफ द पाथ ऑफ ए प्रोजेक्टाइल इज द सेम एज वुड बी एक्वायर्ड बाई ए पार्टिकल इन फॉलिंग फ्रीली ए वर्टिकल डिस्टेंस फ्रॉम द लेवल ऑफ द डायरेक्ट्रिक्स. डायरेक्ट्रिक्स ये ऊपर डायरेक्ट्रिक्स रही, देखिए ये स्ट्रेट लाइन डायरेक्ट्रिक्स है. फ्रॉम द लेवल ऑफ द डायरेक्ट्रिक्स टू डैट पॉइंट, पी पॉइंट्स तक, एल पी हो गया एक किस्म से. तो प्रोसीडिंग एज इन अब आर्टिकल स्टेप वन, वहाँ तक हमने लेना है इसको, वी स्केयर इक्वल टू यू स्केयर माइनस टू जी वाई, सेम रिपीट करना है इस आर्टिकल में भी. अब टू जी यू स्केयर बाई टू जी माइनस वाई इज इक्वल टू टू जी यू स्केयर बटे टू जी माइनस वाई
तो 2g u square height of directrix, u square by 2g क्या होती है, height of directrix minus ordinate of point p. ओके, u square by 2g क्या है, height of directrix minus ordinate of point p. तो 2g ml है ये height of directrix, m से l तक height of directrix. ओ एक्स आपका एक्स एक्सिस है, यहाँ से ऊपर जितना भी है ये डायरेक्ट्रिक्स है. ठीक, बाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर, ये पैराबोला है और ये अपवर्ड पैराबोला है. प्रोजेक्टाइल में हम अपवर्ड पैराबोला का यूज करते हैं ज़्यादा. तो इज इक्वल टू टू जी एम एल माइनस एम पी, क्या हो गया एल पी, पी एल पी, एल पी इतना हो गया एल पी, टू जी इंटू एल पी. और जीरो प्लस, हम इसको लिख सकते हैं जीरो प्लस टू जी इंटू एल पी. तो देयर फॉर वेलोसिटी क्या होगी, प्लस प्लस ले लिया अंडर द रूट जीरो प्लस टू जी इंटू एल पी. ये क्या है, वेलोसिटी एक्वायर्ड बाय पार्टिकल इन फॉलिंग फ्रीली ए वर्टिकल डिस्टेंस फ्रॉम द डायरेक्ट्रिक्स टू द पॉइंट पी. अगर डायरेक्ट्रिक्स से पी पॉइंट पे फॉल फ्री करें, वेलोसिटी एक्वायर्ड बाय द पार्टिकल इन फॉलिंग फ्रीली ए वर्टिकल डिस्टेंस फ्रॉम द डायरेक्ट्रिक्स टू द पॉइंट पी, ये एंड वेलोसिटी एट एनी पॉइंट ऑफ द पाथ, पाथ है ट्रेजेक्ट्री है उसके ऊपर वेलोसिटी किसी भी पॉइंट पर निकालनी है, द सेम एज वुड बी एक्वायर्ड इन फॉलिंग फ्रीली ए वर्टिकल डिस्टेंस फ्रॉम द डायरेक्ट्रिक्स टू दैट पॉइंट, डायरेक्ट्रिक्स टू दैट पॉइंट. ओके, नाउ वी विल डू सम एग्जाम्पल्स. If at any point of a parabolic path velocity v u, p point पे इसकी u velocity है, a point पे velocity a है, and the inclination v alpha, inclination to the horizon, horizon, horizon v alpha, horizon, horizontal, horizon, horizon, horizontal. Horizon in the horizon b alpha show that the particle is moving at right angles 90 degree pe to this direction after time u by g cosecant alpha. Is time ke baad ye 90 degree pe ho jata hai. Show that the particle is moving at right angles to this direction, is direction ke ye 90 degree pe hota hai. इस डायरेक्शन के जो ए से अल्फा बना रहे उससे 90 डिग्री पे होता है. किस टाइम के बाद, आफ्टर टाइम यू बाई जी कोसेकेंट अल्फा. तो इसका सॉल्यूशन करते हैं हम. लेट ए बी द पोजीशन ऑफ द पार्टिकल व्हेन इट इज़ मूविंग. पहले तो आप ये ए है, पोजीशन ऑफ द पार्टिकल व्हेन इट इज़ मूविंग विद वेलोसिटी यू एट एन एंगल अल्फा टू दी होराइजन, हॉरिजॉन्टल के साथ अल्फा एंगल बनाता है. ए पोजीशन है ऑफ द पार्टिकल व्हेन इट इज मूविंग विद वेलोसिटी यू एट एन एंगल अल्फा टू दी हॉरिजॉन्टल. लेट द वेलोसिटी एट एनी पॉइंट पी बी वी इनक्लाइंट. लेट द वेलोसिटी, वेलोसिटी है जो एट एनी पॉइंट पी, पी पॉइंट पे let the velocity at any point p be v inclined at an angle, jo velocity v hai na p point pe, let the velocity at any point p be b, b hai iski p point pe v velocity hai, aur inclined at an angle theta, theta
to the horizontal, और ये v velocity थीटा एंगल बनाती है हॉरिजेंटल के साथ। एक पॉइंट पे तो अल्फा एंगल है और पी पॉइंट पे ये थीटा एंगल है, हॉरिजेंटल के साथ थीटा एंगल बनाती है, वी वेलोसिटी है पी पॉइंट पे, ठीक है। नाउ द एंगल बिटवीन द टू डायरेक्शंस, दो डायरेक्शन के बीच में एंगल कितना हो गया, अल्फा माइनस थीटा, ठीक है, अल्फा माइनस थीटा, यू डायरेक्शन एक वी डायरेक्शन, इनके बीच में एंगल अल्फा माइनस थीटा हो गया, ठीक। अकॉर्डिंग टू द गिवन कंडीशन, कंडीशन क्या दे रखी है कि 90 डिग्री है ये, शो डैट पार्टिकल इज मूविंग एट राइट एंगल्स टू द डायरेक्शन ऑफ द हॉरिजॉन्टल आफ्टर टाइम यू बाई जी कोसेकेंट अल्फा, तो इम्प्लाइज अकॉर्डिंग टू द गिवन अल्फा माइनस थीटा क्या है, 90 डिग्री है पाई बाई टू, तो यहाँ से थीटा क्या होगा, अल्फा माइनस पाई बाई टू वन, फर्स्ट इक्वेशन। Therefore, considering horizontal and vertical motion separately, consider करो horizontal and vertical motion separately, we have b cos theta is equal to u cos alpha b cos theta ना वो u cos alpha and v sin theta is equal to u sin alpha minus gt, consider करो v cos theta is equal to u cos alpha and v sin theta equal to u sin alpha minus gt, dividing 3 by second we have, 3 को 2 से divide करो, ये आपके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट थे और प्रोजेक्टाइल में निकाले थे आपने बी कॉस थीटा बी साइन थीटा, अगर इनको डिवाइड कर देना तो डायरेक्शन आ जाती है टेंजेंट थीटा इक्वल टू यू साइन अल्फा माइनस जी टी बटे यू कॉस अल्फा, यूजिंग वन, वन को यूज़ करो यहाँ, थीटा की जगह अल्फा माइनस पाई बाई टू यूज़ कर दो, टेंजेंट अल्फा माइनस पाई बाई टू इक्वल टू, इसको अलग अलग करो इस एक्सप्रेशन को, यू से यू कट गया, टेंजेंट अल्फा माइनस जी टी बटे यू कोस अल्फा, तो ये कोटेंजेंट अल्फा इज इक्वल टू टेंजेंट वी माइनस जी टी स्के जी टी बटे यू कोस अल्फा, ठीक। और इस तरह से ये जी टी बटे यू कोस अल्फा, जी टी बटे यू कोस अल्फा इक्वल टू टेंजेंट अल्फा प्लस कोट अल्फा, और जी टी बटे यू कोस अल्फा इक्वल टू साइन अल्फा बटे कोस अल्फा प्लस कोस अल्फा बटे साइन अल्फा, साइन अल्फा बटे कोस अल्फा प्लस कोस अल्फा बटे साइन अल्फा, जी टी बटे यू कोस अल्फा इज इक्वल टू साइन अल्फा कोस अल्फा साइन स्केयर अल्फा प्लस कोस स्केयर अल्फा, और जी टी बटे यू कोस अल्फा इज इक्वल टू ऊपर वन हो गया ये एक बटे साइन अल्फा कोस अल्फा, और टी इक्वल टू यू बटे जी साइन अल्फा इक्वल टू यू वाई जी कोसिकेंट अल्फा, टी इक्वल टू यू बटे जी साइन अल्फा इक्वल टू यू वाई जी कोसिकेंट अल्फा, यही निकालना था टी टाइम, टी कितने टाइम के बाद, यू कोसिकेंट अल्फा बटे जी टाइम के बाद, ये 90 डिग्री बनाएगा वहाँ पी पॉइंट पे, ठीक है। एक और एग्जांपल करते हैं इसका, इफ वी वन वी टू विद द वेलोसिटीज एट द एंड्स of a focal cord projectiles, दो velocities हैं, एक v1 velocity है at the ends of a focal cord
जो फोकस में से कॉर्ड पास करे वो फोकल कॉर्ड कहलाती है। एक कर्व है, दिस इज ए कर्व, ये जो फोकस एस फोकस है इसमें से पी क्यू जो पास कर रहा है फोकल कॉर्ड है। इफ वी वन एंड वी टू विद द वेलोसिटीज एट द एंड्स पे पी और क्यू पे इनकी वेलोसिटीज ऑफ ए फोकल कॉर्ड प्रोजेक्टाइल्स पाथ, वी वन वेलोसिटी है पी पे और वी टू वेलोसिटी क्यू पे एंड यू द हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ द वेलोसिटी, यू हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है वेलोसिटी का, यू क्या है ए पॉइंट पे हॉरिजॉन्टली यू कंपोनेंट है यू एंड यू विद द हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ऑफ द वेलोसिटी शो डैट वन बाई वी वन स्केयर प्लस वन बाई वी टू स्केयर इक्वल टू वन बाई यू स्केयर। तो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी 2015 MDU 2013 सोल्यूशन लेट कैपिटल ए विद वर्टेक्स एस द फोकस, कैपिटल ए क्या है वर्टेक्स है एस फोकस है एंड एम जेड एन द डायरेक्ट्रिक्स ऑफ द पाथ ऑफ द प्रोजेक्टाइल, ये डायरेक्ट्रिक्स है पाथ की, ठीक है MZN। लेट पी क्यू बी एनी फोकल कॉर्ड ऑफ द पैराबोला, पी क्यू क्या फोकल कॉर्ड है पैराबोला की। फ्रॉम द प्रॉपर्टी ऑफ पैराबोला द टेंजेंट्स एट पी एंड क्यू, पी और क्यू पर टेंजेंट अगर हम ड्रॉप करें एंड्स ऑफ द फोकल कॉर्ड जो एक्सट्रीमिटीज हैं फोकल कॉर्ड की मीट ऑन द डायरेक्ट्रिक्स एट राइट एंगल्स, वो डायरेक्ट्रिक्स के ऊपर 90 डिग्री पे मिलती हैं, ये हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में किया है। थीटा विद द एंगल डैट वी वन मेक्स विद द हॉरिजॉन्टल, थीटा अगर एंगल है जो वी वन वेलोसिटी है हॉरिजॉन्टल एट पी के साथ बनाता है एंड वी टू मेक्स एन एंगल पाई बाई टू प्लस थीटा, ये पाई बाई टू प्लस थीटा बनाता है पाई बाई टू प्लस थीटा क्यू के ऊपर विद दी हॉरिजॉन्टल एट क्यू, हॉरिजॉन्टल के साथ क्यू के ऊपर क्यू क्यू पॉइंट पे ये कितना एंगल बनाता है पाई बाई टू प्लस थीटा 90 प्लस थीटा, ठीक है। रिजॉल्विंग हॉरिजॉन्टली वी हैव, हॉरिजॉन्टली रिजॉल्व करो वी को, तो वी वन को पी के ऊपर है वी वन, तो वी वन कॉस थीटा इक्वल टू यू, यू हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है ए के ऊपर एंड वी टू कॉस पाई बाई टू प्लस थीटा इक्वल टू यू, ठीक है। तो ये ऊपर वाले को कॉस थीटा निकालो यू बटे वी वन आ गया वन और इससे कॉस पाई बाई टू प्लस थीटा तो माइनस साइन थीटा सेकंड क्वाड्रेंट में आ गया कॉस पाई बाई टू प्लस थीटा और वहाँ नेगेटिव होता है माइनस साइन थीटा यू बटे वी टू सेकेंड स्केयरिंग वन एंड टू एंड एडिंग तो साइन स्केयर थीटा प्लस कॉस स्केयर थीटा इक्वल टू यू स्केयर बटे वी वन स्केयर प्लस यू स्केयर प्लस बटे वी टू स्केयर, तो इधर वन आ गया तो यू स्केयर बटे वी वन स्केयर प्लस यू स्केयर बटे वी टू स्केयर इक्वल टू वन और इम्प्लाइज क्या हो गया एक बटे वी वन स्केयर प्लस एक बटे वी टू स्केयर इक्वल टू वन बाई यू स्केयर। तो डियर स्टूडेंट्स the next questions we will do in the next lecture and you will see you will view this batch this online lecture on our college website namely www.bljscollege.com and if there is any question or query you can ask, you are most welcome. Thanks a lot. Thank you.